स्वागत है आप लोगों का आज के न्यूज में। पहली खबर आ रही है एक अंकल को लेके। अंकल बाइक के ऊपर खड़े होकर ड्राइव कर रहा था, वो भी बिना हैंडल पकड़ के। साले इतने दिन तो बस सिंपल डिब्बी को हम लोग देख रहे थे बाजार में, बस कब से यार अंकल लोग भी आने लगे। चलिए कोई बात नहीं, अब से हम अंकल लोग को भी देखेंगे। इंडिया के लोग प्रोटेस्ट करने के लिए अभी नाव लेके उतर गए सड़क में। वीडियो में आप देख सकते ये हो। पूरा शहर में नाला सफाई के नाम पर पैसे की बंदरबाट हो गई। नाला सफाई हुई नहीं, बरसात आधे घंटे के होते पूरा शहर लबालब हो जाता है। कहीं भी नाला सफाई नहीं हुई है। ये हाल है जल भराव का कि लोगों की डूब करके मौत तक हो गई है, गरीब लोग जिंदगी चली गई है। इसलिए हम लोग आज शहरवासियों को जागरूक करने निकले हैं कि अपनी जान सुरक्षा स्वयं करें। जहां मोटरसाइकिल पे हेलमेट खरीद रहे हैं वहीं एक लाइफ जैकेट भी खरीदें और एक नाव की व्यवस्था करके चलें, ताकि कहीं अगर जल भराव मिले तो नाव से कम रास्ता आप पार कर सकें, गाड़ी लेकर के नाव पानी के बीच में ना जाएं। पाकिस्तान में एक भैंस को कुर्बानी के टाइम पे एक गैस सिलेंडर के साथ बांध के रखा गया था, पर भैंस उस सिलेंडर लेके भाग गए भाई। अबे चलना सिखा रहा है कि दौड़ना? अरे चूरा लगा रहा है, पकड़ साले। इंडिया में एक बंदा मस्जिद के सामने पाकिस्तान के गुब्बारे बेच रहा था। गुब्बारे में आई लव पाकिस्तान प्रिंटेड था, पर इंडिया के लोग भाई इंडिया वाले होते, वो लोग उसको पकड़ के बहुत धोया। आप वीडियो में देख सकते हो। नहीं, ये ईद के दिन जो है हमारे हाथ में क्यों देना चाह रही है? ये पर्पस नहीं है सब, ये जो है ना पर्पस नहीं है। हाँ भाई ना, 2-3 और चढ़ाने और ऊपर से पुलिस के हवाले कर को सर तो आज की न्यूज बस इतने तक ही था। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।